जिस मुकाम जी शान नो मैं इस वक्त तिलावत कीता, ए मुकाम आलीशान अल्लाह मालिकुल अल्लाम जुल जलाल वल इकराम दी अजीम शान और अजीम उल बरकत किताब दा दूसरा सपारा सपारे दा रुकू पांचवा सूरत दा नाम सूराए बकरा सूरत दा रुकू इक्कीसवा अल्लाह और बंदे दे दरमियान राबता इतना गहरा है उतना गहरा ताल्लुक और राबता आप
ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਤੋਂ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹਸਤੀ ਨਾਲ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦੁਨਿਆਵੀ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਕਰੀਬ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਔਰ ਔਲਾਦ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਖਾਵੰਦ ਔਰ ਬੀਵੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਕਰੀਬ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਕੁਰਬ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾਹਨੋ ਅਕਰਾਬੋ ਇਲਈਹੇ ਮਿਨ ਹਬਲਿਲ ਵਰੀਦ। ਯਾਨੀ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਮਾਂ ਬਾਪ ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ, ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਓਨਾ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਰਹਿਮਾਨ ਇਹਦੇ ਕਰੀਬ ਏ। ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲਾਤ ਜਦੋਂ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਫੇਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲਾਤ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲਾਤ ਵੀ ਪਹਿਚਾਣਦੇ ਨੇ। ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਵਲ ਇਕਰਾਮ ਹਰ ਹਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲਕ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਹਰ ਹਾਲ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਰੱਖੇ, ਔਖੇ ਸੌਖੇ ਵੇਲੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹਾਲਾਤ ਅੰਦਰ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਪੁਕਾਰੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਇਲਤਜਾ ਉਹਦੀ ਪੁਕਾਰ ਸੁਣਾਂ ਅਤੇ ਕਬੂਲ ਕਰਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਤਾਲਕ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਹੋਏ, ਪਿਆਰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏ, ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਹੱਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮਾਂ ਬਾਪ ਔਲਾਦ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਹੱਦ ਤੱਕ। ਪੰਜਾਬੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨਾ ਪਿਆਰੇ ਤੇ ਰਾਹ ਰਾਹ ਦੈ, ਇੱਕ ਹੱਦ ਤੱਕ ਪਿਆਰ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਔਲਾਦ ਵਧੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਡਾਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਖਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਦਰਮਿਆਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਛ ਹਦੂਦ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਮੁਕਰਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਹੱਦਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾਸ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਐਸਾ ਬਦਨਸੀਬ ਏ ਕਿ ਜਿਹਦੀ ਦੁਆ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਣਗੇ। ਕਿੱਡਾ ਬਦਬਖਤ ਤੇ ਬਦਨਸੀਬ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਵਲ ਇਕਰਾਮ ਝਿੜਕ ਦੇਣ ਤੇ ਨਾਕਾਮ ਤੇ ਨਾ ਮੁਰਾਦ ਵਾਪਸ ਲੁਟਾ ਦੇਣ। ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਦੁਆ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਰੱਦ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਨ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਬਦਨਸੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਜ਼ਕਿਰਾ ਕਰਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ। ਤਿੰਨ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਰੱਖੇ ਆ ਜੇ, ਤਿੰਨ ਕਿਸਮ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਾਇਜ਼ਾ ਸਾਲਾ ਕਾ ਇਬਾਦੀ,
وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ فرمایا محبوب سونےو میرے بندے تواڈے کولو میرے بارے سوال کر دینے میرے بندے تواڈے کولوں پوچھ دینے کہ ساڈا رب کنی کو دور ہے اسی ہولی بلائیے تاں سندا ہے اچھی بلائیے تے تاں ساڈیاں پکارا سندا ہے اے میرے محبوب میرے بندیاں نو دسو کہ میں اینا تواڈے قریب ہاں ہولی بلاؤ تے تد وی میں تواڈیاں دعاواں سننا اچھی بلاؤ تے تد وی میں تواڈیاں پکارا سننا حتیٰ کہ دل وچ وی اگر مینوں پکارو تے میں رب تواڈیاں دعاواں نوں شرف قبولیت عطا فرمانا وا ہاں کچھ دعاواں ایسیاں نے کہ جنہاں دے متعلق انسان نوں خود خیال کرنا چاہیدا ہے وہ دعاواں بندے نوں کرنی ہی نہیں چاہیدیاں احتیاط اوناں تو کرنی چاہیدی ہے ایک دفعہ نا میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام آپ ایک صحابی دے متعلق پتا لگا کہ بڑا سخت بیمار ہے شدید تکلیف اندر مبتلا ہے تے اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام اودی خیریت دریافت کرن واسطے چلے گئے آپ تیمارداری واسطے تشریف لے گئے ویکھیا تے سک سک کے ہڈیاں دا ٹانچا بن گیا منجی نہ منجی ہو گیا تے اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام نے ویکھیا تے پریشان ہو گیا تے آمینہ دے لال علیہ السلام فرماندے نے او گل سن اللہ کولو کوئی دعا تے نہیں انج دی کیتی جدی وجہ تو تینوں اللہ نے کسے امتحان تے ازمائش وچ مبتلا کر دیتا کہن لگا اللہ دے پیارے نبی جی میں ایک دعا کردا رہنا اکثر ایک دعا کرنا وا اللہ دے پیارے نبی جی میں دعا کرنا وا یا اللہ جیڑا عذاب دینا ہی دنیا تے ہی دے لے اللہ جیڑا عذاب دینا ہے جیڑا امتحان کرنا ہے اللہ دنیا تے امتحان کر لا دنیا دے اندر ہی آزما لا ایتھے ہی دکھ تکلیف دے لا ہاں نا سوچ تے بڑی اچھی ہے نا اللہ میں قیامت دے دن تیرے عذاب سہن جوگا نہیں اللہ اینی میرے چ طاقت نہیں اینی میرے چ ہمت نہیں اللہ جیڑا عذاب سزا دینیا دنیا تے ہی دے لے تے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا آپ فرما دے نے انج نہ دعا کریا کرو بلکہ دعا انج کریا کرو ربنا آتنا فی الدنیا سبحان اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرة حسنتا وقنا عذاب النار کملیا دنیا تے رب دے عذاب سہن جوگا ہے میں سوال ہی پیدا نہیں ہوندا اس واسطے آپ نے فرمایا اے دعا کریا کرو اللہ دنیا بھی چنگی دے تے آخرت بھی چنگی بنا دے اے دعا کریا کرو ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرت حسنتا وقنا عذاب النار تے سونیا قیامت دے دن جہنم دے عذاباں کولوں بچا لا اللہ جہنم دی تتی ہوا کولوں وی بچا لا یعنی اے
ਬਗੈਰ ਦੁਆ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਨਾ ਦੁਆ ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਮਨੂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਸਤਾਇਆ, ਕਰਜ਼ਾ ਬੜਾ ਚੜ ਗਿਆ, ਔਲਾਦ ਬੜੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਸਾਥ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਬੰਦਾ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਸਮਝਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਅਕਾਰਬ ਨੇ ਸਾਥ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਤੇ ਐਡਾ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਮਾਯੂਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਕਰਦਾ, ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮਾਰੀ ਜਾਵਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਮੌਤ ਹੀ ਆ ਜਾ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਮੌਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰੇ, ਯਾਨੀ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਾ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਮਾਯੂਸ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਵਾਲੀ ਕਰਾਮ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਆਪ ਦਾ ਫਰਮਾਨੇ ਗਿਰਾਮੀ ਪਰਵਾਨਿਓ, ਆਪਣੇ ਦਿਲੋ ਦਿਮਾਗ ਦੀਆਂ ਤਖਤੀਆਂ ਤੇ ਮੁਨੱਕਿਸ਼ ਫਰਮਾ ਲਓ। ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਨਾ, ਆਪਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਦ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਆਏ, ਸੋਹਣਿਓ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਨੁਸਖਾ ਦੱਸੋ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸੋ, ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਲੈ। ਦਿਲ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਨੂੰ ਫੌਰਨ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਲੈਣ, ਅਗਰਚੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਈ ਹਿਕਮਤਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਿਸੇ ਲਈ ਦੁਆ ਲੇਟ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਲਈ ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਲਈ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਉਹਦਾ ਸਮਰਾ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਣਗੇ। ਤੋ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਧ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਨੁਸਖਾ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਲੈ। ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਇੱਕ ਨੁਸਖਾ ਦੱਸਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਲਓ, ਹੈ ਬੜਾ ਔਖਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਡਰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਚ ਨਾ ਰੱਖੇ, ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਚ ਖੌਫੇ ਖੁਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੌਖਾ ਹੀ ਸੌਖਾ। ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਲਾਲ ਖਾਇਆ ਕਰ। ਕੀ ਕਰਿਆ ਕਰ? ਹਲਾਲ ਖਾਇਆ ਕਰ, ਹਲਾਲ ਖਾਏਗਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਲੇਗਾ, ਤੇ ਹਰਾਮ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਦੁਆ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ। ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਲੰਬਾ ਪੈਂਡਾ ਕਰਦਾ, ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਜਨਾਬ ਇਹਰਾਮ ਬੰਨਿਆ, ਹੱਜ ਵਾਸਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਉਮਰੇ ਵਾਸਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਆ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨਾ ਜਦੋਂ ਹਰਮ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਮੱਕਾ ਪਾਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਤੇ ਕਾਬਾਤੁੱਲਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਆਂਦਾ, ਲੱਬੈਕ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਲੱਬੈਕ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਵਾਬ ਆਉਂਦਾ, ਲਾ ਲੱਬੈ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਤੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ, ਤੇਰਾ ਆਉਣਾ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਦ ਨਸੀਬਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੇ। ਲਾ ਲੱਬੈਕ ਤੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ, ਤੇਰਾ ਆਉਣਾ ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ? ਮਲਬਸੂ ਹਰਾਮ, ਮਸ਼ਰਾਬੂ ਹਰਾਮ, ਤੇਰਾ ਖਾਣਾ ਵੀ ਹਰਾਮ ਦੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਪਹਿਨਣਾ ਵੀ ਹਰਾਮ ਦੈ। ਬਲਕਿ ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਜ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਅਗਰਚੇ ਉਹਦੇ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਕਿ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ
दस दिरम दा कपड़ा खरीद है, अपना लिबास बनाने वास्ते दस दिरम दा कपड़ा खरीद है, ते उस कपड़े दे अंदर जेड़ा दसा दिरमा दा खरीदे है, ओदे अंदर जे एक दिरम हराम दा होया ते जब तक एदे जिस्म ते कपड़ा रहेगा एदी इबादत कबूल ही नहीं होएगी। बहुत बड़ी नेमत ते दौलत ते रिस्के हलाल अल्लाह सानू सारे आनू नसीब फरमाए, और जिन्ना लोगों ने रिस्के हलाल कमाया ते औलादानू खिलाया, हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्ला अलैह अल्लाह जिथे तेरे प्यारे लेटे ने उन्हां दियां कबरां ते रहमत दियां बारिशां नाजल फरमाना। इमाम बुखारी रहमतुल्ला अलैह दे वालिद जदो फौत होण लगे बहुत बड़े ताजर से, लखां दा कारोबार सी उस दौर च, फौत होण लगे ते फरमांदे ने जिन्ना मेरे कोल माल तिजारत दा इस सारे माल दे अंदर एक दिरम भी, किन्ने एक दिरम, इस दौर च कोई बंदा होंगे यकीनन ऐसे लोगों तो अल्लाह की जमीन खाली नहीं, होंगे यकीनन ऐसे पाकीजा लोग, लेकिन इल्ला माशाल्लाह कौन है ऐसा बंदा ताजर जेड़ा सीने ते हाथ मार के आखे कि मेरा करोड़ों का कारोबार है ते जिस दे एक सौ रुपया भी हराम दा नहीं ते शक दा नहीं। इमाम बुखारी रहमतुल्ला अलैह दे वालिद फरमांदे ने जिन्ना मेरा माले तिजारत इहदे विच एक दिरम हराम दा ते दूर दी गल शको शुबे वाला भी नहीं, हराम ते बड़ी दूर दी गल, इहदे अंदर एक दिरम भी शको शुबे वाला नहीं। और हां वाकियतन ने जदों औलादां नूं इंज दा पाकीज़ा रिज़क खुआया जाए ते फिर बच्चे इमाम बुखारी बनदे ने, सुभान अल्लाह, वाकियतन ने फिर औलादां एडियां नेक मती अल्लाह ते ओहदे रसूल दियां फरमा बरदार बन जांदी। इस वास्ते दोस्तों पहली गल ते ए वे के बंदे नु अल्लाह कोलों ओ दुआ करनी चाहिदी है जेड़ी अल्लाह रसूल दे आकामा दे मुताबक होवे, ते नंबर दो रिस्के हलाल दा एहतमाम करना चाहिदा है। हुण केड़े ओ तीन बदनसीब बंदे ने क्या जिन्ना नु अल्लाह जल जलाल वली कराम ने बाकायदा आर्डर फरमाया, बाकायदा ऐलान फरमाया, इन्ना तिन्ना बंदियां दी दुआ अल्लाह कबूल ही नहीं फरमांदे। केड़े ने जरा नोट फरमा लो, अल्लाह जल जलाल दे पाक पैगंबर आमिना दिलाल हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि सलातो वस्सलाम, अल्लाह जिथे तेरे पाक पैगंबर लेटे ने उन्होंने रोज़ा पाक ते करोड़ा रहमत नाजल फरमाना, ते साढ़े वालों करोड़ों अल्लाह दुरूद व सलाम दियां बारिशां नाजल फरमाना। हदीस पाक दे अल्फाज जरा नोट फरमा लो, फरमांदे ने सलासतुन यदउन अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला फला युस्तजाब लहुम रजुलुन कानत तहतहु इमरातुन सय्यअतुल खुलुक फलम युतल्लिकहा व रजुलुन कान लहु अला रजुलिन मालुन فلام یا شہد علی ورجل اتا سفیہ المال وقال اللہ تعالی ولا تؤتوا السفہاء اموالکم۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہم اس روایت دے راوی نے آندے نے اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا
तीन बंदे ऐसे ने जिन्हां दी दुआ नू अल्लाह कबूल ही नहीं फरमांदे। केड़े केड़े? आमिना दे लाल अलैहि सलातो व सलाम दा फरमान है गिरामी, जिदे निकाह विच ऐसी औरत जेड़ी बद अखलाक भी है ते बद किरदार भी है, ते ओ ना ते ओदी इसलाह कर दे ते ना उनू तलाक दे के अपने घरों फारग कर दे। ओनू पता मेरी बीवी दा किरदार अच्छा नहीं। और नबी अलैहि सलातो व सलाम दा एक दूसरा फरमाने गेरा में नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने दयूस बंदा जन्नत विच दाखल नहीं होएगा। अर्ज कीती गई दयूस कौन है, ते नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने जिस बंदे नु पता के ओदी बीवी बदकारा है जानी है। बाद ने कहा एदे तो मुराद बदकारी तो मुराद बुरे अखलाक तो मुराद जिना है। बाज ने कहा ओदा अखलाक अच्छा नहीं, ते नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने ना ते ओदी इसलाह करन दी कोशिश कर दे ना उनू सीधे राह ते लियान दी कोशिश कर दे ते ना उस औरत नू तलाक दे के अपने घरों ही फारग कर दे। नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने ऐसा बंदा जिनू पता है कि मेरी बीवी बदकार है, गैर मर्दाना दे रवाबते ताल्लुकात ने जानी है, ते जान बुझ के अपने निकाह विच रख दे। नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने ए ओ बदबख्त बंदा जिदी अल्लाह दुआ ही कबूल नहीं फरमांदे। नबी अलैहि सलातो व सलाम दे एक सहाबी ने हजरत अबू मरसद रजी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमान जदो होए ने ते एक दिन नबी अलैहि सलाम दे कोल बैठे हैं, आपने पूछ लिया, सवाल कर लिया। आप फरमांदे ने अबू मरसद इस्लाम ले आन तो पहला की कारोबार करदा? बंदा पूछ ही लैंदा है ना, जिदे नाल ताल्लुक नवा होवे मुलाकात होए बंदा पूछ लैंदा है जी की कारोबार करदे हो, की शुगल है, की तुहाडे मुआमलात ने। नबी अले नवा नवा चुके मुसलमान होया, ते नबी अले सलातो व सलाम फरमांदे ने अबू मरसद इस्लाम ले आन तो पहला की कारोबार करदा से, की शुगल से? अर्ज करदे अल्लाह दे प्यारे नबी जी साडे कारोबार की होने ने, आओ सड़क ते खलो के ते लोकां दियां जेबां वेलियां कर लईयां, आओ सड़क ते खलो के चोरियां डाके कर लै, ऐही साडा कारोबार सी, लोकां दियां जेबां फोल लैणियां, लोकां दे झुग्गे लुट लैणे, चोरियां कर लैणा, डकैतियां कर लैणा। ते नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने अच्छा अबू मरसद मैं तेरी एक ड्यूटी लान लगा वा। जी अल्लाह दे प्यारे नबी, आ फरमांदे ने तजर्बा ते तैनू है ही है, चोरी दा तजर्बा तेरा है वे, ते हुण मैं तेरे कोलो ऐसा काम लैना जेड़ा करेगा अगे करदा से ते गुनाह हुंदा सी, हुण करेगा ते सवाब होएगा। सुभान अल्लाह, हुण करेगा ते सवाब होएगा। अल्लाह दे प्यारे नबी जी आर्डर किए, आ फरमांदे ने मक्के दे अंदर माड़े माड़े गरीब गरीब लोग जेड़े ने उन्हां नू काफरां ने कैदी बना लिया, उन्हां ते जुलम करदे ने, उन्हां ते ज़ियातियां करदे ने, ते ए अबू मरसल तो रात दे अंधेरे अंदर इन्ना गरीब मुसलमानों कैद विचों आजाद करके तू मदीने कल दा जा, अल्लाह तैनू सवाब अता कर दे जांगे।
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तू इन्हां नूं मदीने कल दा जा ड्यूटी नबी पाक ने ला दीती है ते जनाबे आ गया अबू मरसर मक्का पाक दे अंदर दिन वेले रह की करना वेखना भाई कैदी किथे किथे काफरां ने रखे ने। रात वेले जाना दीवार फलांगना जिन्ना हो सकना एक दो चार कैदियां दियां उन्हां दियां रस्सियां खोलनियां उन्हां नूं दीवार पार करवाना मोढ़ियां ते उठा के है बड़े जवान सन मोढ़ियां ते उठा के शहरों बाहर ले जाना मदीने दे राहे पा देना आप फिर मक्के दे अंदर आ जा। एक रात न हजरत अबू मरसल एज मक्के दे एक बाजार दे अंदर तशरीफ ले जा रहे ने ते एक दरवाजे दी ओट विचो रात चन दी रोशनी पूरी तरह चन चमकदा है पिया एक दरवाजे दी ओट विचो एक औरत उनाक नामी औरत है और इस्लाम हजरत अबू मरसद दे इस्लाम ले आन तो पहला एदे नाल ताल्लुक वास्ता है भी सी। इस उनाक नामी औरत ने दरवाजा खोलिया ते आवाज दे के आंदी है वे तू अबू मरसद है। फरमांदे ने हां बीबी मैं अबू मरसद हां। कहन लगे अबू मरसद आ फिर आज रात मेरे कारी गुजार ला ते जनाबे अबू मरसद फरमांदे ने बीबी शायद तैनू पता नहीं लगा मैं आमिना दे लाल दा कलमा पढ़ लिया है कामों की वाले ओ पता लगा मुस्तफा दी गुलामी कर लईए फिर चोर चोरियां छड़ देंदे ने डाकू डाके मारना छड़ देंदे ने राहजन राहजनियां छड़ देंदे ने जानी जिना छड़ देंदे ने बदकार बदकारियां छड़ देंदे ने शराबी शराबां छड़ देंदे ने हां हां सूद खोर सूद लेना ते देना छड़ देंदे ने। और यार जे ईमान ते इस्लाम एदा नाम है इस्लाम भी ले आंदा मुसलमान भी है ते चोरियां भी करी जांदा मुसलमान है ते डाके भी मारी जांदा मुसलमान है ते लोकां दे झुग्गे भी लुटी जांदा मुसलमान है ते शराबां भी पीती जांदा परवाने ओ कुरान दे ओ मुसलमान है ते सूद लई भी जांदा सूद देई भी जांदा। मैं बड़ी माजरत ना बड़ी माजरत ना कहांगा कि अगर मेरा तेरा इस्लाम इंज दा इस्लाम है और साडा ईमान इंज दा ईमान है ते खुदा रा सानू ओदे ते नजर सानी करनी पैगी सानू अपने गरेबान च झांकना पैगा कि क्या ऐसा इस्लाम जिदे अंदर शराब भी जायज है जुआ भी जायज है सूद भी जायज है जिना भी जायज है फिर वेखना पैगा क्या ऐसे इस्लाम दी रब दे दरबार अंदर कोई हैसियत है कि नहीं। दुआ करो अल्लाह इन्हां सारियां बुराइयां तो सानू बचा के रखे। अबू मरसद रात मेरे अल गुजार ला फरमाया नहीं तैनू पता नहीं लगा मैं मुहम्मद दा कलमा पढ़ लिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनाक आवाजा दे रही है ते अबू मरसद नीवी पाके खलोते ने आंदी है वे अबू मरसद चंगा भला मैनू जानना भी है पहचानना भी है मैं हुस्नो जमाल दा पैकर भी हाँ ते अबू मरसद नीवी पाके खलोते मेरे वाल ताकते सही वेखते सही ते अबू मरसद फरमान दे होंगे बीबी तैनू भलेखा लगा जदों दा मैं मुस्तफा नू तकिया गैरां वल तक नहीं छड़ दिता है जदों दा आमिना दे लाल दा चेहरा पाक तकिया उदों दा गैरां वल तक ना छड़ दिता हुण इस्लाम तो पहला चुके ताल्लक वास्ता राबता है भी सी ते बुराई ते गुनाह तो अपने आप नू बचा लिया हुण इह बीबी इन्हें अपना हरबा इस्तेमाल किया जेड़ा इन टाइम कर दिया होंदिया ने इंज दियां बीबियां कहन लगी अबू मरसद गल सुन
या ते मेरी गल मन के अंदर आ जा ते नहीं ते मैं रौला पाण लगी हूं के मक्के वाले तुहाडे कैदियां दा चोर लब गया जेड़ा चुक चुक के ले जा रहा है। फरमान लगे बीबी ब्लैकमेल होने वाला ते मैं नहीं जा जो हुंदा ही कर लै। ते बीबी ने रौला पा दिता आंदी है मक्के वाले हो तुहाडे कैदी दिन ब दिन घट दे जांदे ने ते तुहाडे कैदियां दा चोर लब गया ऐ अबू मरसद जेड़ा तुहाडे कैदी चुक चुक के ले जा रहा। हजरत मरसद फरमांदे ने मैं दौड़ ला दीती अगे अगे मैं ते पीछे पीछे मक्के वाले आंदे ने मैं चूके तेज रफ्तार सा दौड़ गया छुप गया मैं इन्ना दे काबू नहीं आया ते सीधा मदीने मुहम्मद पाक दे कोल चला गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू जाके सारा किस्सा सुनाया ते आप नू अर्ज करदा सोनियो अगर इजाजत दियो ते ओ जड़ी ओनाक नामी औरत है मैं उनू जानना पहचानना वा ते सोनियो बुराई दे ते मैं करीब नहीं गया चूंकि मैं कलमा पढ़िया इस्लाम कबूल कीता ते अल्लाह दे प्यारे नबी जी जे मैनू इजाजत दियो ते मैं उस औरत नाल हलाल ते जायज तरीके नाल जाके मैं उदे नाल निकाह करके अपना घर बसा लवा। मेरे आका अलैहि सलातो व सलाम अजे खामोश ने अल्लाह जुल जलाल ने कुरान नाजल फरमाया अज़ानी लायन के हो इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिका। एक गल होर भी है जानी नू ते मुशरक नू अल्लाह ने इको जगह फिट कीता जानी नू ते मुशरक नू इको जगह ते अल्लाह ने बयान कीता जिमें जानी मर्द या औरत इस जालिम नू एक घर ते चैन सुकून नहीं आउंदा एवें मुशरक नू भी एक रब दे दर तो सुकून लभदा ए भी दर दर धक्के खांदा फिरदा दर दर खेचांदा फिरदा। अल्लाह ने कानून बना दिता फरमाया अज़ानी लायन के हो इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिका या तो लायन के हो इल्ला जानन औ मुशरिकुन वहुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन। फरमाया औरत जानी है ते ओनू जानी मर्द नाल ही निकाह करना चाहिए मर्द जानी है ते ओनू जानिया औरत नाल निकाह कर ए जेड़ा गंद है इको जगह ते रह होर कई घरां नू खराब ना करे होर कई घरां नू वीरान ना करे। मेरे भाई मेरे बरादर नबी अलैहि सलाम ने फरमाया नंबर एक आप अलैहि सलाम ने फरमाया कि जिदे निकाह अंदर जानिया औरत बदकारा औरत नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने ओ बंदा ओदा नोटिस नहीं लैंदा ओदी सलाह नहीं करदा ते या फिर ओनू तलाक नहीं देंदा। आप फरमांदे ने ए ओ बदनसीब बंदा जेड़ी दुआ नू अल्लाह कबूल कर दे ही नहीं। नंबर एक ते नंबर दो नबी अलैहि सलातो व सलाम ने फरमाया वरा जोलो कान लहु अला रजुल मालुल फलम यशहद अलैहि। ते नंबर दो केड़ा बंदा जिस बंदे दी दुआ नू अल्लाह कबूल नहीं फरमांदे। कुरान दा दूसरा मकाम सुन लो नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम दा फरमाने गिरामी है जेड़े दो बंदे कारोबार करदे ने और जाहिर बंदा जे जाहिर गल है कि जेड़ा बंदा कारोबार करता है
लैन देन सौवां दा भी हजारां दा भी लखां दा भी करोड़ां दा भी लैन देन ते है ही है। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने जेड़ा बंदा कारोबार करदा या किसी नूं कर्ज देंदा या उहदे कोलों कर्ज लैंदा ते फिर लिखदा नहीं, बज़ाहिर बड़ी मामूली जी गल लगदी, उहदी यकीन भी ते कुछ है हुंदी है ना जी। साढ़े उन्होंने तालक बड़े ने जी, वास्ता ही साडा बड़ा उन्होंने, रबता ही बड़ा साडा, साढ़े उन्होंने जनाब फैमिली रवाबत ने, फैमिली तालुकात ने, साडा इको घर बने, साडा करोड़ों का कारोबार है। तेरा घर भी इको होएगा, तेरे फैमिली तालुकात भी होंगे। पर मैं ते गल आमिना दे लाल दी करना, आ फरमांदे ने जेड़ा लिख लखान नहीं करदा, किसे नु कर्ज देंदा ते लिखदा नहीं लिखवांदा नहीं, अल्लाह ऐसे बंदे दी दुआ नु कबूल ही नहीं फरमांदे। जान बुझ के शरीयत दी मुखालफत। नबी अली सलातो व सलाम ने एक सहाबी को ऊंट खरीदया, हजरत अब्दा बिन खालिद रजी अल्लाह तआला अन्हो को नबी अली सलाम ने ऊंट खरीदया, खरीद के आ फरमांदे ने अब्दा जी आका, फरमाया और आ गल सुन, इत्थे बह मेरे कोल ते इनू लिख। सोने हो तुहाडे नाल भी लिखना लिखाना, तुसी अल्लाह दे रसूल हो, अल्लाह दे नबी हो, हजूर असी तुहाडे नौकर, असी तुहाडे खादम, असी तुहाडे गुलाम। फरमान नहीं लिखो, क्यों? मैं लिखांगा ते मेरी उम्मत भी लिखेगी। क्यों? नबी पाक अलैहि सलाम दे बारे कुरान ऐलान फरमा रहे, अल्लाह कद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। फरमाया सब सुनियो, तुहानू लोगां वास्ते नमूना बनाया। आपने फरमाया लिखो, मैं लिखा लखावांगा ते मेरी उम्मत भी मेरी गल मन्नेंगे, उम्मत भी मेरी सुन्नत दे मुताबक अमल करेगी। और कुरान ने की उधर ते नबी अली सलाम ने फरमाया, अल्लाह जुल जलाल दा कुरान आंदा, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ात يَنْتُمْ بِدَيْنٍ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى فَاكْتُبُوهُ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ۔ سپارہ تیسرا سورت دا نام ہے سورہ بقرہ۔ کوشش کرے آجے گھر بہ کے ترجمے والا قرآن پڑھے آجے۔ اللہ ذوالجلال دا فرمان تے پیغام کیے، اللہ فرمان دے نے فَاكْتُبُوهُ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ فَلْيَكْتُبْ وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا۔ अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने, ईमान वालियों जदो तुसी आपस दे अंदर लैन देन करो ते की करना, फक्तबूहो लिखिया करो। की करिया करो? फक्तबूहो लिख लिया करो। वाल शक्तो बैनकुम कातिबुम बिलअदल। हुण जदों रब्बुल आलमीन ने पाबंद कर दिता ते जदों बंदा अल्लाह दा हुक्म मन लै लिखिया लिखाया होए ते फिर परेशान रह सकदा। क्यों जी? अगर खुदा न खास्ता
कोई परेशानी, कोई कारोबारी वादा काटा हो भी जाए ते रब्बुल आलमीन अपने बंदे दा आप मुआवन ते आप मददगार बन जाते। नबी अली सलाम ने एक वाकया खुद बयान फरमाया, जदो अल्लाह ते बंदा डोरा सुट दे, एक बंदा बनी इसराइल दा सफर दे अंदर है, और सफर दे अंदर तुहानू पता है करोड़ा पति होए अरबा पति होए किसे वेले परेशानी किसे नू भी आ सकती है। ऐसे बंदे नाल तावन करना उहदे नाल मुहब्बत करना जरूरी है। रस्ते दे अंदर परेशान हो गया, ज़ादे राह खत्म हो गया ते पिंड पहुंचया ते पुछया भी पिंड दा नंबरदार कौन है, चौधरी साहब कौन ने, मैं उन्होंने को गलबात करना चाहना। उन्हें दस्या जी फलां साहब ने, डेरे ते गया चौधरी साहब नू मिलया, जनाब मैं मजबूर हाँ मुसाफर हाँ ते मेरे नाल मेहरबानी फरमाओ 1000 दीनार, और बहुत बड़ी रकम 1000 दीनार, 1000 दीनार मैनू बतौरे कर्ज दे दियो। ते हुण तुहानू ये पता है भी जिस बंदे नू तुसी जानदे ही नहीं, तुहाडे शहर दा ही नहीं, तुहाडे इलाके दा ही नहीं, पता नहीं कौन है कित्थों आया, ते उस बंदे नू एडी वड्डी रकम दे देना एक मामूली गल नहीं। कोई बंदा एडी जल्दी पैरां ते भार नहीं पांदा। कहन लगा जनाब मैं मुसाफर हाँ मजबूर हो गया ते 1000 दिनार मैनू कर्ज दे दिओ, मैं तुहाडा वापस कर दिया। वो कह लगा जनाब हजरत साहब सूफी साहब दे ते मैं देना तुहानू पर कोई गवाह ते लियाओ। कह लगा जनाब भरे पिंड विच मैनू जानदा ही कोई नहीं ते मेरी गवाही कौन देवेगा, भरे पिंड च मैनू जानदा ही कोई नहीं ते मेरे गवाही कौन देवेगा। कह लगा फिर, कहन लगा मेरा गवाह अल्लाह है। कौन है? मेरा गवाह मेरा अल्लाह है। उन्हें है अच्छा कोई सामन? उन्हें है मेरी गवाही देने वास्ते तैयार कोई नहीं ते जमानत मेरी कौन देवेगा। मेरा गवाह भी मेरा अल्लाह ते मेरा जामन भी मेरा अल्लाह है। चौरी साहब ने भी समझिया बंदा को बहुत ही दरवेश है ते बहुत ही अल्लाह ने दा ताल्लुक है ते चलो तजर्बा करन च की हर्जे कर वेने तजर्बा। 1000 दिनार ओदे हवाले कर दिता है, कीमत जगह तय हो गई, फलां दिन मैं तुहाडे पैसे तुहानू वापस लौटा छड़ांगा। लैके चला गया ते जेड़ा दिन तय होया ना कि मैं तुहानू इस दिन पैसे वापस कर देंगा, उस दिन पैसे लैके ते ए समुंदर किनारे आया कि मैं अपने अल्लाह नू गवाह बनाया ते अपने अल्लाह नू जामन बनाया। ते एक दिन दा भी वादा घाटा नहीं होना चाहिदा ताकि उस बंदे दा ईमान ना किते मुतजलजल हो जाए। ए लेके पैसे ते आ गया समुंदर किनारे, आके वेखे कश्ती है कोई नहीं, मल्ला नजर कोई नहीं आ रहा, परेशान है। ज्यो सुबह तो आया दोपहर हो गई है, शाम हो नो आ गई है, इधरों एक किनारे आया ते उधरों जिन्ने 1000 दिनार बड़ी वड्डी रकम है, जिन्ने 1000 दिनार दिता उन्हें भी सोचा अगों दी जा के ले आवां, उन्हों बहुता पैंडा भी ना करना पै ते चलो मैं अगों जा के उदे को पैसे वसूल कर लवां। ओ उधर कश्ती दा इंतजार करदा पिया, इधर किनारे ते अपने पैसों का इंतजार करदा पिया। दोपहर हो गई, असर हो गई, शाम हो चलिए, कश्ती भी कोई नहीं ते मल्ला भी नजर कोई नहीं आ रहा।
परेशान ते अपने मालिक दे सामने तरला कीता, अल्लाह दे सामने अर्ज कर दे, ए अर्शां वाले रब्बा सिर्फ मेरी गल हुंदी ते सोनिया गुजारा चल सकदा सी। हुण जामन भी तू है ते गवाह भी, जामन भी तू है ते गवाह भी तू है। अल्लाह किते तेरी जात तो ओदा इतमाद ना उठ जाए, अल्लाह किते तेरी जात तो उस बंदे दा ईमान मुतजलजल ना हो जाए। एक मोटी सारी लकड़ी लई ते उस लकड़ी नू विचों खोदिया, खोद के 1000 दिनार ओदे अंदर रखिया, नाल चंद लफज बतौ तहरीर लिख दिते ने। जनाब मैं आ रहा सा, बड़ी माजरत के मैनू कश्ती नहीं मिल सकी ते मैं भेज रहा वा, अगर मिल जान ते पैसे वसूल कर लिया दे। इनू चंगी तरह पैक कीता ते पानी दे हवाले कर दिता, आसमाना वाल निगाह चुकियां, अरशां वालिया तू ते कादर है, तू चावे ते मेरे पैसे उस बंदे तक पहुंचा दे। बात सीरत निगारा ने लिखे है के पानी इधरों एंजनू आ रहा है, मिसाल के तौर पर शुमाल वालों जनूब नू पानी जा रहा है ते लकड़ी इधरों तरदी इधर नू जान रही। ओदे नाल बंदा ताल्लक किते जोड़ लवे ना ते खुदा दी कसमे वो बंदे नू परेशान रहन ही नहीं देंदा। असी अपनी अकल अपनी फहम अपने दिमाग असी दे दे तो कम लैण दी कोशिश करने आ। लकड़ी रोड़ दीती, पानी दे हवाले कर दीती है, उधरों वो बंदा ज्यों उड़ीकन लगा, हुण पैसे आए हुण पैसे आए हुण पैसे आए। शाम हो चली है ते कोई नहीं आया ते दिल च सोचदा वाह सूफी अल्लाह अल्लाह करके ही कम फवा गए, अल्लाह अल्लाह करके ही कम फवा गए ते लुट के ला गए। ते सोचिया वेलिया जू जाना है, केड़ा को सुई गैस का दौर से सोचा लकड़ी रोड़न दई है ते इनू चुक के घर लै जाना वा, बालन दे ही काम आ जाएगी। लकड़ी चुकी मोडे ते रखी घर चला गया, लकड़ी नू टुकन लगा कुहाड़ा मारिया ते विचों पैसे भी निकले ते रुका भी निकल आया। रुका पड़िया हैरान रह गया। हुण जिथे नीयत साफ होवे ना, नबी अली सलाम फरमाया दूसरी रिवायत दे अंदर मौजूद है, आपने फरमाया जेड़ा बंदा जाहिर है कर्ज बंदा मजबूरा नहीं लैंदा ना, जदों कोई वस ना चले कोई चारा ना चले फिर ही कर्ज लैंदा किसे कोलों। ते नबी अली सलाम फरमाते ने जेड़ा बंदा कर्ज इस नीयत ते लैंदा कि मैं वापस करना, नीयतां भी होंदियां ना यार, नीयत होंदी है भी एक बारी तू दे सही फिर तू लैंदा जानी ते मैं देंदा जाना, एक नीयत यह भी होंदी है। लेकिन नबी अली सलाम ने फरमाया जिस बंदे दी नीयत है कि मैं कर्ज लैना ते फिर वापस करना, वापस करन दी नीयत कर्ज लवे ते अल्लाह अदा करन विच आप ओदा तावन फरमांदे ने, आप आसानियां पैदा कर देंदे ने। इन्हें लकड़ी टुकी विचों चिट्ठी पड़ी हैरान ही रह गया ते ओ जिन्हें कल्या ना उन्हों अजे भी सुकून नहीं आउन दिया। 1000 दिनार लिया, अगले दिन कश्ती ते बैठा ते आ चौरी साहब दे डेरे ते पहुंचिया। अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं माजरत खावा के वादा तुहाडे नाल कल दा सी ते लेट हो गया, कश्ती नहीं मिली ते परेशानी बड़ी सी ते मैं तुहाडे पैसे लैके आ गया। वह कहन लगा अगे कल्ले है नहीं उंज,
ਨੇ ਜੀ ਕੱਲੇ ਤੇ ਆਏ ਨੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਆਉਣ ਦੇ ਹਾਜ਼ਾ ਮਿਨ ਫਜ਼ਲੇ ਰੱਬੀ ਇਹ ਹੋਈਏ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਹਜੇ ਕੱਲੇ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਜ਼ਾਮਨ ਨੇ ਤੇਰੇ ਗਵਾਹ ਨੇ ਤੇਰੇ ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ तेरे जामन ते तेरे गवाह ने पैसे मेरे तक पहुंचा दिते ने मेरे भाई मेरे बरादर मैं जड़ी अर्ज करना चाहना नबी अली सलाम ने फरमाया जदों कर्ज लवो या कर्ज दियो कारोबार करो लैन देन करो ते नबी अली सलाम फरमांदे ने उदो आपस विच नू लिख लिया करो ते जेड़ा बंदा लिखदा नहीं नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस बंदे दी दुआ नू अल्लाह कबूल ही नहीं फरमांदे ते नंबर तीन आमिना दे दुर्रे यतीम जनाब मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप दा फरमाने गिरामी है जिस बंदे दी किफालत अंदर कोई यतीम है भतीजा पनेम है या कोई और है या कोई रिश्तेदार है ते है वो छोटा बच्चा अकल नहीं फहम नहीं ते ओदे बाप दी जिन्नी प्राप्ती है जिन्नी ओदे बाप दी जायदाद है वो उन्हां बच्चियां दे हवाले कर देंदा है जेन की है कसमां नूं खान असां केड़ा को ठेका लिया खान भावे गुआन जो मर्जी करन अल्लाह जुल जलाल दे कुरान ने भी आखिया ते नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम ने भी फरमाया यतीमा दा माल उदो तक अपने कोल रखो जिन्नी देर तक यतीम सियाने ना हो जाओ अकलमंद ना हो जाओ अपने चंगे मंदे नफे नुकसान दा पता ना लग जाओ जदों सियाने हो जान बाले हो जान उदो उन्हां दी एक एक पाई उन्हां दे वाले करो यतीमा दा माल खाया जे ना क्यों कुरान ने आख्या इन्नल्लज़ीना याकुलूना अमवालल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलूना फी बुतूनिहिम नारा वसयस्लौना सईरा जेड़े यतीमा दा माल खा जांदे ने हीलिया नाल बहाने नाल ओ जी मुंडे अजे छोटे ने कुड़ियां अजे छोटियां ने केड़ा इन्हां नूं पता इन्हां दे प्यो दी जायदाद किन्नी है इहदे बाप दी प्रॉपर्टी किन्नी है इहदे बाप दियां दुकानां किन्नियां ने मार्केटां किन्नियां ने रला मिला के जमा तफरीक करके जालिम आपे ही खा गया केड़ा इन्हां बच्चियां नूं पता लगना हां मेरे भाई ना इन्हां बच्चियां यतीम बेटियां नूं पता है ना उन्हां यतीम बच्चियां नूं पता है जे इन्हां नूं नहीं पता ते अर्श वाले रब नूं ते पता है ना फरमाया ए लोग अपने पेट अंदर जहन्नम दी अग भरदे ने बै ते यतीमां दा माल जान बुझ के बचपन दे अंदर उन्हां दे हवाले कीता ताकि इन्हां दा माल जाया हो जाए खत्म हो जाए तबाह हो जाए ऐसा बंदा जेड़ा उस बदबख्त की दुआ नु भी अल्लाह कबूल नहीं फरमांदे यानी तीन किस्म दे बंदे ओ ने हाला रब्बुल आलमीन बड़े ही मेहरबान ने बड़े ही अरहमुर रहीमीन ने बड़े ही गफूरुर रहीम ने लेकिन इसके बावजूद जिथे हद्दां मुकर्रर इस्लाम ने फरमाईया ने आपने फरमाया ए तीन बंदे जिन्हां दी तफसील मैं दसी है ए तीन बंदे ओ बदबख्त और बदनसीब ने कि जिन्हां दी रब्बुल आलमीन किसे दुआ नूं कबूल नहीं फरमांदे अल्लाह सानू इन्हां तिन्ना बीमारियां कोलों बचा के रखे और किताब व सुन्नत दे मुताबक जिंदगी बसर करन दी तौफीक नसीब फरमाए صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم
وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ।